एक छोटी लड़की स्कूल जा रही होती है। तभी एक टकला लड़का उस लड़की के ऊपर कीचड़ गिरा देता है, जिससे छोटी लड़की वहीं बैठकर रोने लगती है। टकला लड़का छोटी को रोते देखकर बहुत हंसता है। तभी छोटी की दादी यह सब देख लेती हैं और छोटी को बचाने के लिए उसके पास आती हैं। लेकिन टकला लड़का छोटी की दादी को भी मार देता है और दादी के सारे पैसे छीन लेता है। यह सब एक बिल्ली देख लेती है और उस टकले की गाड़ी का पीछा करने लगती है। कुछ दूर जाने के बाद बिल्ली उस टकले को पकड़ लेती है। तभी यह टकले की गाड़ी एक पत्थर से टकरा जाती है और टकला बिल्ली को सारा पैसा दे देता है। बिल्ली वह सारा पैसा ले जाकर दादी को दे देती है। दोस्तों, इस बिल्ली के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है।